बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम। आज 15 अगस्त 2025 का दिन और दोपहर के 3 बजने वाले हैं। बहुत ही अहम खबरों के साथ मैं जी साक हूँ। नाज़रीन, मैं कहीं सफ़र में हूँ, आपको अपडेट कर देता हूँ ताज़ा तरीन डाटा और कुछ तमहीदी बात भी, क्योंकि FFD ने फ्लड वार्निंग जारी किया दरिया सिंध के हवाले से कि दरिया सिंध में दरमियाने से ऊँचे दर्जे का सैलाब आ सकता है। त्रिबेला डैम से डाउन स्ट्रीम में भी इजाफा किया जा सकता है, क्योंकि आप स्ट्रीम 4.5 लाख क्यूसेक तक हो चुके हैं और खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ दरिया नदी नाले बिखरे हुए। मुंडा हेड वर्क्स पर इस 81,000 क्यूसेक है, 4 सदा रोड पर 83,000 क्यूसेक और हाजा खेला या पत्नी यार मैंने लिखा तो है, तो खाजा खेला 65,880 क्यूसेक, ये सारा अप स्ट्रीम है। तो सूरत हाल जो है वो ऊंचे दर्जे के सैलाब की तरफ बन रही है दरिया सिंध की। और काबुल के हवाले से भी उन्होंने कहा दरमियाने से ऊंचे दर्जे का सैलाब हो सकता है। और बाकी सतलुज में तो ऐसी सूरत हाल है, वो तो पहले से सैलाबी सूरत हाल बनी हुई है। और चनाब में भी अभी तो लेवल कम हो रहा है, आगे चलकर क्या सूरत हाल बनती है ये भी साथ साथ मैं आपको अपडेट करता रहूँगा। आपसे गुजारिश है कि इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बहुत शुक्रिया। दरिया सतलुज में गंडा सिंह वाला पर 64,524 क्यूसेक, सुलेमानकी पर 37,483, इस्लाम पर 22,930, रावी में जसर पर 23,700, शादरा पर 17,392, बल्लो की पर 31,465, सिदनई बराज पर 4,961, दरिया चनाब में मराला पर 1,10,000, खान की पर 1,38,000, कादराबाद पर 94,353, त्रिमू बराज पर 56,186, पांजनाथ पर 22,211। दरिया जिला में मंगला डैम के अप स्ट्रीम में अभी भी 1,20,000 क्यूसेक के करीब है और डाउन स्ट्रीम 7,000 क्यूसेक के रसूलपुर से खराज नहीं हो रहा। दरिया सिंध में स्कर्दू पर 2,11,000, प्रतापगढ़ 3,17,000, बिशाम से जो है वो 4 लाख क्यूसेक के करीब पहुँच रहा है, 3,84,000 क्यूसेक हो चुका है। और मज़ीद इसमें तेज़ी से इजाफा हो रहा है। त्रिबेला डैम के जो इनफ्लो है वो 4.25 लाख क्यूसेक है, बल्कि अब 4.5 लाख क्यूसेक हो चुका है। और डाउन स्ट्रीम जो है वो 3,80,000 क्यूसेक है और ये 4 लाख या 4.5 लाख तक दोबारा डाउन स्ट्रीम को किया जाता है, किया जा सकता है, क्योंकि त्रिबेला डैम 3 फुट रह गया, तो ये ऊंचे दर्जे के सैलाब की तरफ जा रहा है। जो काबुल दरिया है उसमें 44,200 क्यूसेक और FFD ने कहा काबुल दरिया अगले 24 घंटों में दरमियाने से ऊंचे दर्जे के सैलाब की तरफ जा सकता है। काला बाग पर 3,67,000, चश्मा पर 3,87,879, यहाँ पर दरमियाने दर्जे का सैलाब है। काला बाग पर भी दरमियाने दर्जे का सैलाब होने को है। तौसा पर 3,34,000, गुड्डू पर 2,520, सखड़ पर 1,35,000 और कोटरी पर 54,626 क्यूसेक। बहुत शुक्रिया। चैनल को सब्सक्राइब कर दें। जैसे ही मैं अपनी मंजिल मकसूद तक पहुँचता हूँ फिर मैं आपको डिटेल के साथ अपडेट करता हूँ नए डाटे के साथ। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।